देखा होगा कि अक्सर लोगों को प्रॉब्लम होती है जब वो सर्दियों में सुबह उठते हैं या वैसे भी उठते हैं, उन्हें छींकें स्टार्ट हो जाती हैं और छींकों की वजह से बहुत परेशान होते हैं और आखिर में उन्हें फ्लू हो जाता है। इसके लिए आपको एक बहुत आसान सी रेमेडी बताता हूँ जो आपकी रसोई के अंदर मौजूद है। आपने सिर्फ 7 दिन करनी, आपकी प्रॉब्लम बिल्कुल हल हो जाएगी। आपने करना क्या है, आपने मलट्ठी पाउडर लेना है और उसके अंदर थोड़ा-सा देसी घी ऐड कर लेना है। उन दोनों को मिक्स करके जब वो यकजान हो जाएँ, तो 1 ड्रॉप एक नाक में और दूसरा दूसरी नोज़ में लगा लें। 7 दिन आप इसको रेगुलर इस्तेमाल करें, आपके प्रॉब्लम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी।